सो है गाइस, अगर आपको बजट है 50,000 रुपीज़ का और आप जो कि गेमिंग एंड वीडियो एडिटिंग के लिए एक पीसी बिल्ड करना चाहते हैं तो गाइस इस वीडियो के देख रही है। आज की इस वीडियो में आपको जो कि बेस्ट कंपनी सजेस्ट करूंगा अंडर बजट ऑफ 50,000 रुपीज़, जिसपे कि आप जो कि 1080p लेवल पे ट्रिपल ए टाइटल्स वाले गेम्स को आराम से प्ले कर सकते हैं लो टू मीडियम सेटिंग्स पे। एंड गाइस इस पे आप जो कि 1080p लेवल पे वीडियो एडिटिंग भी कर सकते हैं। वीडियो एंड देखते रहिएगा, चैनल पे रहता है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक करना मत जाना। सो हे गाइस, बेसिकली यू वाचिंग टेक एडमायर विदाउट वेस्टिंग एनी मोर टाइम, लेट्स गेट स्टार्टेड। तो इस प्रोसेसर के बारे में बात करूंगा, इस वाले पीसी बिल्ड में हमने जो कि इंटेल की तरफ से मतलब कोर i5 9400F जो कि प्रोसेसर का यूज़ किया है। इसमें आपको जो 6 कोर 6 थ्रेड्स देखने को मिल जाते हैं। LGA 1151 सॉकेट को सपोर्ट करता है ये वाला प्रोसेसर। 2.9 GHz की यहाँ पे आपको बेस क्लॉक फ्रीक्वेंसी देखने को मिलती है। 4.1 GHz की यहाँ पे आपको बूस्ट क्लॉक फ्रीक्वेंसी देखने को मिलती है। 9 MB की यहाँ पे आपको केज मेमोरी देखने को मिलती है। 65 वाट की CD के साथ आ जाएगा ये वाला प्रोसेसर। ये वाला प्रोसेसर जो कि 2900 MHz की रैम को सपोर्ट करता है। ड्यूअल चैनल रैम को भी सपोर्ट करता है ये वाला प्रोसेसर। आज के इस वाले टाइम में भी इसको परचेस करना वर्थ रहेगा इस वाले प्रोसेसर को, बिकॉज ये वाला प्रोसेसर आपको जो कि अच्छी खासी गेमिंग एंड वीडियो एडिटिंग करवा देता है। आज के टाइम में भी बहुत ही बड़ा यहाँ पे उसकी परफॉर्मेंस निकल के देता है ये वाला प्रोसेसर। एंड इंटेल की सिंगल कोर परफॉर्मेंस आपको पता ही है गेमिंग में कितना बड़ा है यहाँ पे उसकी परफॉर्मेंस निकल के देती है। बहुत ही बड़ा प्रोसेसर है गाइस, इस वाले प्रोसेसर को आप जो कि ये कंसिडर कर सकते हैं। एंड गाइस प्राइस के बारे में बात करूँ 12,800 रुपीज़ में आपको जो कि प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। इसकी बेस्ट बाइंग लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी गाइस, आप देखने जो इस वाले प्रोसेसर को परचेज कर सकते हैं। मदरबोर्ड के बारे में बात करूँ गाइस, इस वाले पीसी में हमने जो कि है MSI की तरफ से वाला S310M Pro VDH Plus जो कि मदरबोर्ड का यूज़ किया है। और ये वाला मदरबोर्ड जो कि इंटेल के 8th and 9th जनरेशन के प्रोसेसर को सपोर्ट करता है। अगर आप इस पे जो कि 10th जनरेशन का प्रोसेसर यूज़ करेंगे तो यार वो जो कि सपोर्ट नहीं करेगा। सिर्फ और सिर्फ आप जो कि यहाँ पे इंटेल के 8th and 9th जनरेशन के जो कि प्रोसेसर को ही यूज़ कर सकते हैं इस वाले मदरबोर्ड पे। LGA 1151 सॉकेट के साथ आता है ये वाला मदरबोर्ड हमारे इस वाले प्रोसेसर के साथ कॉम्पेटेबल रहेगा। DDR4 वाले यहाँ पे जो 2 रैम स्लॉट देखने को मिलते हैं जो कि 2666 MHz की रैम को सपोर्ट करते हैं। बट यार आप जो कि इस वाले मदरबोर्ड पे 300 MHz तक जो कि रैम को यूज कर सकते हैं, कोई भी यहाँ पे जो कि दिक्कत वाली बात नहीं होगी। DVI HDMI USB हेडफोन पोर्ट वगैरह इस वाले मदरबोर्ड में सब कुछ देखने को मिलता है। एंड हमारे इस वाले बिल्ड को रन करने के लिए ये वाला जो कि मदरबोर्ड मोर देन इनफ है। प्राइस के बारे में बात करूँगा 5290 रुपीज़ में आपको जो कि मदरबोर्ड देखने को मिल जाएगा। इसकी भी लिंक आउगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप देखना चाहिए इस मदरबोर्ड को परचेज कर सकते हैं। रैम के बारे में बात करूँगा, हमने जो कि इस वाले बिल्ड में XBG की तरफ से Elgato Gigamex G30 जो कि रैम का यूज़ किया है। और ये वाली रैम आपको जो कि 3000 MHz की देखने को मिलती है। इसमें आपको जो कि 3200 MHz वाली भी देखने को मिलती है। बट यार यहाँ पे आपको जो कि 3000 MHz की रैम को परचेज करना है, बिकॉज यार हमारा प्रोसेसर जो कि 2900 MHz की रैम को सपोर्ट करता है। 3200 MHz की रैम का यूज़ करना यहाँ पे मतलब नहीं बनता। तो यार आप जो कि सिर्फ और सिर्फ 300 MHz की रैम को परचेज करना। हमें जो कि ये सिंगल रैम मॉडल का यूज़ किया है जो कि यार 8 GB की आपको देखने को मिलती है। एंड 8 GB की रैम भी आपको जो कि अच्छी खासी लेवल की गेमिंग एंड वीडियो एडिटिंग करवा देती है। अगर आपका बजट ज़्यादा है तो आप जो कि एक और रैम मॉडल को परचेज करके टोटल 16 GB रैम इस वाले बिल्ड में यूज़ कर सकते हैं। बाकी तो 3699 रुपीज़ में आपको जो कि सिंगल रैम मॉडल देखने को मिल जाएगी। इसकी भी लिंक आपको जो कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप देखना जो कि इस वाले रैम को परचेज कर सकते हैं। स्टोरेज के बारे में बात करूँगा, इस वाले पीसी बिल्ड में हमने जो कि क्रूशियल की तरफ से मतलब BX500 240 GB की जो कि SSD का यूज़ किया है। ये वाली SSD आपको जो कि अच्छी खासी लेवल की रीड एंड राइट स्पीड प्रोवाइड कर देती है। SSD का यूज़ करने से यहाँ पे उसकी पीसी की परफॉर्मेंस एंड लाइफ स्पैन बढ़ जाती है। तो SSD का यूज़ करना मस्ट है। एंड इस वाले SSD में आप जो कि आपके OS एंड यहाँ पे 1-2 गेम्स या सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल कर सकते हैं। 240 GB की SSD जो कि इनफ रहेगी। एंड प्राइस के बारे में 2720 रुपीज़ में आपको जो कि SSD देखने को मिल जाएगी। इसकी भी बेस्ट बाइंग लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप देखने इस वाले SSD को परचेज कर सकते हैं। नाउ हार्ड डिस्क में आप जो कि वेस्टर्न डिजिटल का 1 TB का जो कि ब्लू वाला हार्ड डिस्क यूज़ कर सकते हैं जो कि 7400 RPM पे यहाँ पे देखने को मिलता है। 1 TB की हार्ड डिस्क भी जो कि इनफ रहेगी। एंड प्राइस 3399 रुपीज़ में आपको जो कि हार्ड डिस्क देखने को मिल जाएगी। इसकी भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी गाइस, आप देखने चुके हार्ड डिस्क को भी परचेज कर सकते हैं। नाउ मेन कंपोनेंट ग्राफिक कार्ड के बारे में बात करूंगा गाइस, इस वाले बिल्ड में आप जो कि Inno3D की तरफ से वाला GTX 1050 Ti जो कि ग्राफिक कार्ड का यूज कर सकते हैं गाइस। नाउ आज के टाइम में जो कि 1050 Ti आप जो कि यूज कर सकते हैं, बिकॉज यार आपको जो कि ग्राफिक कार्ड के मार्केट का हाल पता ही है, बहुत ज्यादा यहाँ पे हाई प्राइस आपको जो कि ग्राफिक कार्ड देखने को मिल रहे हैं। तो 1050 Ti आज के टाइम में भी आपको जो कि अच्छी खासी लेवल की गेमिंग एंड वीडियो एडिटिंग करवा देता है गाइस।
ये वाला ग्राफिक कार्ड आपको जो कि 4GB VRAM के साथ आने वाला GDDR5 वाला यहाँ पे जो कि ग्राफिक कार्ड देखने को मिलता है। डुअल फैन यहाँ पे उसकी वेरिएंट देखने को मिलता है। इसमें आपको जो कि PCI 3.2 का जो कि सपोर्ट देखने को मिलता है ग्राफिक कार्ड में। अगर HDMI DVI पोर्ट वगैरह इस वाले ग्राफिक कार्ड में आपको जो कि देखने को मिलते हैं। 768 इसमें आपको जो कि क्यूडा कोर्स देखने को मिलते हैं। 1290 मेगाहर्ट्ज की यहाँ पे उसकी क्लॉक स्पीड देखने को मिलती है। एंड गाइस 1392 मेगाहर्ट्ज की यहाँ पे उसकी बूस्ट क्लॉक फ्रीक्वेंसी देखने को मिलती है इस वाले ग्राफिक कार्ड में। नॉज आज के टाइम में भी इस वाले ग्राफिक कार्ड को आप जो कि कंसिडर कर सकते हैं। GTA 5 जैसे गेम को यहाँ पे आप जो कि हाई सेटिंग्स में 1080p लेवल पे 40+ FPS पे आराम से प्ले कर सकते हैं गाइस। कोई भी यहाँ पे जो दिक्कत वाली बात नहीं होगी। आई गेस मोस्टली सारे AAA टाइटल्स वाले गेम्स में आप जो कि 1080p लेवल पे लो टू मीडियम सेटिंग्स में 40+ FPS आराम से अचीव कर सकते हैं गाइस। अगर कुछ गेम्स में आप जो कि 60+ FPS भी जो कि बहुत ही आराम से यहाँ पे अचीव कर सकते हैं। बहुत ही बढ़िया वाला कॉम्बो है इंटेल i5 9400 एंड GTX 1050 Ti। यहाँ पे उसके दोनों कॉम्बो मिला के बहुत ही बेहतरीन यहाँ पे उसकी परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएगी। एंड ग्राफिक कार्ड के प्राइस के AMD कंप्यूटर्स पे आपको जो कि ग्राफिक कार्ड 18,999 रुपीज़ में देखने को मिल जाएगा। गाइस अमेजोन पे आपको जो कि 1995 रुपीज़ में देखने को मिल जाएगा गाइस। अगर गाइस आप जो कि इस वाले ग्राफिक कार्ड को आपके लोकल मार्केट में जो कि ढूंढने की कोशिश करते हैं तो गाइस आपको जो कि इजीली 17,000 to 18,000 रुपीज़ में आपको जो कि ग्राफिक कार्ड देखने को मिलेगा। अगर आप कुछ बार्गेन वगैरह करेंगे तो यार 16,000 to 17,000 रुपीज़ में आपको जो कि इजीली देखने को मिल जाएगा गाइस। तो इसकी भी लिंक आपको जो कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी गाइस। अगर आपको जो कि डिस्क्रिप्शन से परचेज करना है तो गाइस आप जो कि वहाँ से परचेज कर सकते हैं, नहीं तो आप जो कि लोकल मार्केट से भी परचेज इस वाले ग्राफिक कार्ड को कर सकते हैं। पावर सप्लाई के बारे में बात करूँ इस वाले पीसीबी जो कि है एंटेक की तरफ से B550 एटम का जो कि यूज किया है। तो इसमें आपको जो कि 80+ ब्रोंज सर्टिफिकेट के साथ आने वाली आपको जो कि पावर सप्लाई देखने को मिल जाती है। 550 वाट की यहाँ पे जो कि पावर सप्लाई देखने को मिल जाएगी। एंड गाइस ये वाली पावर सप्लाई को यूज करना है ये कि मैं आपको जो कि रीजन बताऊंगा। अगर आप इन फ्यूचर जो कि ग्राफिक कार्ड को अपग्रेड करना चाहेंगे तो गाइस आपको जो कि पावर सप्लाई को चेंज करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, बिकॉज यार यहाँ पे आप जो कि 550 वाट की पावर सप्लाई का यूज कर रहे होंगे तो यार आप जो कि इजीली 1650 तक यहाँ पे आप जो कि शिफ्ट हो सकते हैं गाइस। कोई भी यहाँ पे जो कि दिक्कत वाली बात नहीं होगी इस वाले पावर सप्लाई पे। अंदर ये वाली पावर सप्लाई जो कि आपकी पीसी को आराम से रन कर देगी, यहाँ पे आपको जो कि दिक्कत वाली बात नहीं होगी कोई भी। अंदर इस प्राइस के रूम में 3,550 रुपीज़ में आपको जो कि पावर सप्लाई देखने को मिल जाएगी। इसकी भी लिंक आपको जो कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी गाइस। आप जो कि इस वाले पावर सप्लाई को परचेज कर सकते हैं। तो इस कैबिनेट में आप जो कि एंटी स्पोर्ट की तरफ से IX 120AG जो कि कैबिनेट का यूज कर सकते हैं। नॉज ये वाली आपको जो कि मिड टावर गेमिंग कैबिनेट देखने को मिल जाती है। इस वाले कैबिनेट में आपको जो कि ये एक्रेलिक पैनल देखने को मिलता है। कोई भी यहाँ पे उसकी टेम्पर ग्लास नहीं देखने को मिलता। इसमें आपको फ्रंट में हल्की फुल्की यहाँ पे उसकी RGB स्ट्रिप देखने को मिलती है जो कि यार कैबिनेट को मिनिमल लुक प्रोवाइड करती है। एंगेज थोड़े बहुत यहाँ पे आप उसकी RGB की आपके शौक पूरे कर देगी ये वाली कैबिनेट। इस वाले कैबिनेट में आप जो कि ये ATX माइक्रो ATX मिनी ATX सारे जो कि मदरबोर्ड को यूज कर सकते हैं। अगर इसमें आप जो एक 120 mm का नॉन RGB रियर फैन भी देखने को मिलता है जो कि यार प्री इंस्टॉल्ड यहाँ पे देखने को मिलता है। अगर इस वाले कैबिनेट में आप जो कि एक्स्ट्रा फैन वगैरह सब कुछ इंस्टॉल कर सकते हैं गाइस। बहुत ही बढ़िया यहाँ पे आपको जो कि कैबिनेट देखने को मिलती है। अगर आप जो कि दूसरे कैबिनेट को परचेज करना चाहते हो तो आप जो कि परचेज कर सकते हैं। ये वाली कैबिनेट आपको जो कि 2,671 रुपीज़ में देखने को मिल जाएगी। करंट मार्केट प्राइस मैं यहाँ पे आपको बता रहा हूँ। अगर इसकी भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी गाइस। आप जो कि इस वाले कैबिनेट को परचेज कर सकते हैं। ना बस ये कुछ था हमारा पीसी बिल गाइस अंडर बट ऑफ 50,000 रुपीज़। अगर आपको इस वाले पीसी को 50,000 रुपीज़ के अंदर कंप्लीट करना है तो गाइस आपको जो कि यहाँ पे हार्ड डिस्क को नहीं परचेज करना होगा, बिकॉज यार हार्ड डिस्क को परचेज करने से यहाँ पे आपका बजट 53,128 रुपीज़ तक चला जाता है। अगर आपको जो कि हार्ड डिस्क को नहीं परचेज करते हैं तो सिर्फ और सिर्फ SSD का यूज़ करते हैं तो गाइस यहाँ पे आपको जो कि पीसी 49,729 रुपीज़ में कंप्लीट हो जाता है गाइस। ये आप पे डिपेंड करता है, आपके बजट पे डिपेंड करता है गाइस कि यार आपको 50,000 रुपीज़ के अंदर ही कंप्लीट करना है या फिर थोड़ा बहुत यहाँ पे आप जो कि आपका बजट एक्सटेंड कर सकते हैं गाइस। आप जो कि यहाँ पे हार्ड डिस्क का भी यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो यार यहाँ पे आप जो कि चलाने के लिए सिर्फ और सिर्फ 500 GB की भी हार्ड डिस्क परचेज कर सकते हैं। तो यार यहाँ पे आपको ये बिल्ड 51,000 रुपीज़ तक कंप्लीट हो जाएगा। तो यार सारे कंप्यूटर्स की लिंक आपको जो कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी गाइस। आप जो कि वहाँ से परचेज करके चैनल को भी थोड़ा बहुत सपोर्ट कर सकते हैं। अगर इस वीडियो में बस इतना रखते हैं। होप करता हूँ आपको वीडियो पसंद आएगी। अगर आपको वीडियो पसंद है तो लाइक करना, चैनल पर नया था चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करके जाना गाइस। अगर मिलता हूँ उसकी नेक्स्ट वीडियो में। टेक केयर, गुड बाय।